वाह, इतने सारे टॉय, ये देखिए। इन सभी टॉय को डालने वाला हूँ इस रूम में। सबसे पहले लेंगे हम इस स्कूटर को, अपने प्यारे से स्कूटर लेंगे। हेलो हेलो, ये देखो हेलो कर रहा है। चलिए ले चलते हैं हम स्कूटर को। वाह, ये देखो ये जा रहा है, टू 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 टू, ये गिर गया। वाह, अब हम दूसरे टॉय को लेंगे। ये है हमारा, वाह, टोपी वाली कार है, येलो वाली कार को डालेंगे। वाह, देखो मजा आ रहा है। ये जाइए, वाह, ये गिर गई। अब लेंगे हम दूसरे टॉय को, पूरा हमारा टॉय, ये वाली कार, रेड वाली कार। वाह, इसको लेने वाले हैं। ये गई हमारी टायर। वाह, इतनी आसानी से गिर गई। वाह, बोट, बोट को लेंगे। वाह, ये अब हम दूसरा खिलौना कौन सा है ये देखते हैं। ये है हमारे पास ट्रक, ट्रक को लेने वाले हैं। ये ट्रक, वाह, ये गया ट्रक, ये जा रहा है। वाह, ये गिर गया। वाह, ओ नो, ये क्या। चलिए अब हमारे पास कौन सा टॉय है, ये ऑटो रिक्शा, टू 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 टू, ये शुरू हो चुका है। ये वाह, ये गिर गया। अब कौन सा टॉय है, ये टॉर्जन वाली कार। वाह, ये देखो मोड़ने में दम ले रही है। ये वाह, ये छुट गई। ये देखो, ये वाह। अब कौन सा टॉय है, ये हमारे पास है ट्रक, ट्रक को लेंगे। ये चल भाई ट्रक, टू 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 टू, अरे इधर से चल, कहाँ जा रहा है, चल तू। ये देखो ये चल गया। वाह, हमारे सारे टॉय इसके अंदर आ चुके हैं। वाह।